गर्मियों के लंबे मौसम के बाद जंगल की धरती सूख चुकी थी। जंगल के जानवर प्यासे और उदास थे। तभी एक दिन आसमान में काले बादल छा गए। धीरे धीरे बिजली चमकी और बादल गरजे। पहली बूंद गिरी तो मोर खुशी से नाच उठा। खरगोश पत्तों के नीचे छिपकर बारिश देखता रहा। हाथी तालाब की तरफ दौड़ा और बारिश की बूंदों में खेला। बारिश के पानी ने सूखी धरती को भिगो दिया। फूल फिर से खिल उठे, झरने बहने लगे और जंगल में हर तरफ हरियाली और खुशियों की बौछार हो गई। सभी जानवरों ने मिलकर सोचा, बारिश प्रकृति का सबसे बड़ा उपहार है।